दोस्तों इस समय में रश्मिका मंदाना जी का एक वीडियो काफ़ी तेज़ी से सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है। तो उसकी क्या सच्चाई है, किस तरीके से उसको एडिट किया गया है, कैसे उसको एडिट करके उसको वायरल करने का कार्य किया गया है। देखिए क्या होता है डीप फेक वीडियो। आज के इस वीडियो में हम इसके बारे में जानेंगे कि हम किस तरीके से डीप फेक वीडियो की पहचान कर सकते हैं और किस तरीके से हम उससे अपना बचाव कर सकते हैं। क्या आने वाला जो समय है, क्या डीप फेक वीडियोज या जो एआई वीडियोज है, एआई जनरेटेड वीडियोज है, उनसे हमारे को बहुत ही बड़ा खतरा हो सकता है। तो आप सबसे पहले ये फोटो देखिए, इस फोटो को पहचानिए, क्या ओरिजिनलिटी है और क्या इसमें गलत है, किस तरीके से ये ओरिजिनल है और कौन सा फेक वीडियो, कौन सी फेक फोटो है। अच्छी तरीके से आप पहचान नहीं कर सकते और हमारा जैसे नॉर्मल व्यक्ति अचानक इसको देखेगा तो कोई भी पहचान नहीं कर पाएगा। जिस तरीके से जो रश्मिका मंदाना का वीडियो एडिट करके वायरल किया गया है, वो जो ओरिजिनल में जो वीडियो है वो है सारा पटेल का। सोशल मीडिया से सारा पटेल के वीडियो को उठाया गया है, उसको किस तरीके से एडिट करके एआई से मान लीजिए उसको बार बार एडिट करके उसका जो फेस है वो लगाया गया है रश्मिका मंदाना का। रश्मिका मंदाना का जिस वीडियो के जब ये फोटो लगती है तो जैसे ही ये एडिट होता है और वीडियो सोशल मीडिया पे बहुत ही तेज़ी से वायरल हो रहा है, तो आने वाले समय में हमारे लिए बहुत ही बड़ा खतरा हो सकता है। जिस तरीके से ये वीडियो वायरल हुआ है, हमें इससे बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है, क्योंकि हम अपना बचाव इससे कर सकते हैं। किस तरीके से हमें अपना बचाव करना चाहिए, देखिए दोस्तों क्या होता है। जो एआई इंटेलिजेंसी आर्टिफिशियल वाला जो ऐप्स चलते हैं, आपकी बार बहुत सारे ऐप्स चलते हैं, उनसे क्या होता है आपकी हूबहू आवाज़ को कॉपी किया जा सकता है, आपके फेस को कॉपी किया जा सकता है और आपके सेम आप जैसा फेस किसी दूसरे वीडियो पे एडिट करके बनाया जा सकता है। ऐसा ही इसके वीडियो में किया गया है। सेम वीडियो दूसरा है और जो फेस है जो इसका मंदाना जी का लगाया गया है। तो ऐसा ही आने वाले समय में हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा सबक हो सकता है। इससे हमारा जो स्कैम्स होते हैं, जो फ्रॉड होते हैं, वो बहुत ज़्यादा बढ़ सकते हैं। हम सबको इससे सावधान होने की ज़रूरत है। इसके बचाव के लिए हमें सबसे पहले कोई भी अगर हम कंटेंट देखते हैं, फेसबुक पे देखते हैं, यूट्यूब पे देखते हैं, कहीं पर भी अगर कंटेंट देखते हैं कोई, तो उस पर क्रॉस चेक कीजिए, उसको अच्छी तरीके से जानिए कि इस कंटेंट में क्या गलत है, क्या सही है, क्या वास्तव में ये जो कंटेंट डाला गया है ये सेम उसी व्यक्ति का बनाया गया है। इसको अच्छी तरीके से हमें सबसे पहले चेक करना चाहिए। दूसरा, हमें किसी भी एक अनजान नाम जो क्लिक आता है, जो हमारे पास अनजान कोई लिंक आता है, उस पर क्लिक कभी नहीं करना चाहिए। किसी भी अनजान लिंक पे क्लिक नहीं करें। आपके पास व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, मैसेज पे कहीं पर भी कोई लिंक आए तो उसके ऊपर आपको कोई लालच दिया जाए, कैसे भी आपको पास लिंक आए तो उस पर क्लिक कभी भी नहीं करना चाहिए। किसी भी अनजान व्यक्ति का अगर हमारे पास वीडियो कॉल आता है तो उससे हमें हमेशा सावधान रहने की ज़रूरत है। कभी भी किसी का अनजान वीडियो कॉल रिसीव नहीं करें। अगर आपके पास कोई वीडियो कॉल आता है तो मैंने बार बार आपको बताया है कि आप सबसे पहले बैक कैमरा करके उसको अच्छी तरीके से वेरीफाई कीजिए कि जो वीडियो कॉल आ रहा है वो किसका है, इसका पर्पज क्या है, ये क्यों करना चाहता है। उसके बाद में आपका फेस आप दिखाइए। ऐसे आपका फेस कभी भी नहीं दिखाना चाहिए। अपने निजी डेटा को कभी भी सार्वजनिक नहीं करें। आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं, आपका कोई भी वीडियो है, आपका सोशल मीडिया अकाउंट है, तो उसको कभी भी सार्वजनिक नहीं करें। आप हो सके जहां तक आपका पर्सनल रखिए, प्राइवेट रखिए, उसको लॉक करके रखिए। आप हमेशा ध्यान रखिएगा कहीं पर भी सोशल मीडिया पे साइट्स पे अपनी फोटोज वीडियोज सार्वजनिक करने से हमेशा सावधानी रखें, बचें ज़्यादा से ज़्यादा। अगर हम किसी भी इस तरीके की प्लेटफॉर्म्स के शिकार हो चुके हैं, हमारा वीडियो एडिट किया गया है, हमारा फोटो के साथ कुछ छेड़छाड़ की गई है या हमें कुछ ना कुछ ब्लैकमेल करने की कोशिश की गई है, तो आप तुरंत 1930 पे शिकायत कीजिए। आपको बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि 1930 पे आप जैसे ही शिकायत करोगे आपकी कंप्लेन ऑनलाइन वहाँ पे दर्ज हो जाएगी। अब हम बात करेंगे कि जब डीप फेक वीडियो आपका किसी का भी बना है, किसी का भी अपने सामने कोई वीडियो आया है, आप उसके सामने से गुजरे हैं, आपके सामने आया निकला है, तो आप उसका किस तरीके से पहचान कर सकते हैं। देखिए, जब भी आप किसी का वीडियो देखते हो तो उस जो अब आपको लगता है कि यार कहीं ना कहीं डीप फेक वीडियो तो नहीं है, तो आप सबसे पहले उसके चेहरे को अच्छी तरीके से देखिए, उसकी आंखों का मूवमेंट देखिए, उसका जो होठ है उनका मूवमेंट देख सकते हैं। उनसे आप अच्छी तरीके से अगर 1 मिनट तक आप उसको अच्छी तरीके से देखोगे तो 100% कुछ ना कुछ आपको ऐसा लगेगा कि ये फेक है या राइट है।
इसके अलावा आप उसके बॉडी का मूवमेंट देख सकते हैं, आप पीछे की जो लाइट्स वगैरह लगे होते हैं, जो भी लाइट है, या आप उसके चेहरे को अच्छी तरीके से इस तरीके से देखोगे ना, तो आपको कहीं ना कहीं उसमें सच्चाई नजर आ जाएगी कि वास्तव में ये फेक है। जब इस जो मंधाना जी का वीडियो को हम देखते हैं, काफी देर तक देखते हैं, तो वास्तव में ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं इसमें कुछ एडिटिंग है। इसके अलावा आप जब इस तरीके से वीडियो देखते हो, आप उसकी वॉल्यूम से भी आप इसका पता कर सकते हैं। एआई जनरेटेड वॉल्यूम होती है अगर, तो उसमें कहीं ना कहीं ऐसी कमी 100% नजर आएगी, जैसा कि वो बोलता है वैसा कि वैसी आवाज़ वहाँ से नहीं निकल पाएगी। तो कहीं ना कहीं उस आवाज़ में, वॉल्यूम में कुछ ना कुछ आपको ऐसा कमी नजर आएगी जिससे आप उसका पहचान कर सकते हैं। तो हमेशा ध्यान रखिएगा, अपने जो भी पर्सनल डेटाज है, आपकी फोटोज है, आपका अकाउंट्स है, उनको पर्सनल रखिएगा, प्राइवेट रखिएगा। कहीं पर भी आप सार्वजनिक नहीं करें। इन चीज़ों से बच के रहें, वीडियो कॉल से बच के रहें, किसी को भी लिंक पे क्लिक नहीं करें। इस तरीके की बातों को हमें वास्तव में ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जिस तरीके से ये मंधाना जी का वीडियो जो वायरल हुआ है, ये हमारे लिए बहुत ही बड़ा सीखने के लिए है। हम इससे बहुत कुछ सीखना चाहिए कि आने वाले में समय में डीप फेक वीडियो से या एआई जनरेटेड वीडियो से किस तरीके से हमारे साथ जो स्कैम हो सकता है, हमारे को नुकसान हो सकता है। जय हिंद, जय भारत।